आमिर डोगर साहब, आमिर साहब 2 दिन की छुट्टी कर लेते हैं। कोई नहीं बोला था, कोई नहीं बोला था, कोई नहीं बोला था जब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने बात की थी। आमिर साहब, आमिर डोगर साहब, कोई नहीं बोला था जब लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने बात की थी। अब अगर ख्वाजा साहब बोल रहे हैं और अगर ये बात हो रही है तो मेरा ख्याल है डिबेट चाहते ही नहीं है। जी ख्वाजा साहब। सर जनाबे स्पीकर एक सेकंड जैन साहब, जो लीडर ऑफ द ऑपोजिशन ने कोई लीडर नहीं छोड़ा, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, मुस्लिम लीग नून हो, MQM की तरफ भी इशारा किया, तो वो सब सुनते रहे। अब उनको मौका है तो उनको बात करने दीजिए। जी ख्वाजा साहब। जी देखें जनाबे स्पीकर, मैं बिल्कुल सही कह रहे हैं ये, लेकिन फ्रंट बेंच पे इस वक्त भी लोग बैठे हैं जो मजलिस शूरा में भी थे, जनरल जिया के साथ भी थे, फ्रंट बेंच पे बैठे हुए हैं। जरा अपने इर्द गिर्द देखें। हमें क्यों देखते हो? हम तो मानते हैं हम जनरल जिया के साथ थे, हमने इस फ्लोर के ऊपर माफी मांगी हुई है उस चीज की। ये लोग जो इधर बैठे हुए हैं नवाज शरीफ के साथ थे, जनरल जिया के साथ थे, उनको याद नहीं है कि कहां थे ये। बिल्कुल इन सियासी वर्करों को इतना खौफ है कि वकीलों की वर्दी पहन के हाउस में भी आते हैं। जनाब स्पीकर, इस तरह ही चलेगा या फिर ये तकरीर करेंगे तो हम करेंगे? अगर ऐसे चलेगा तो फिर उनकी बारी में भी ऐसे ही चलेगा। यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जिस तरह लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को सब ने सुना, आप सब की कायदीन के ऊपर की तनकीद भी की गई, आपने बर्दाश्त किया, सुना, तो इनको भी सुनना चाहिए। नहीं, पॉइंट ऑफ ऑर्डर नहीं मिलेगा। नहीं, आपको नहीं, माइक मैंने दिया हुआ है। नहीं, आपकी जब तकरीर की बारी आएगी तब बोलेंगे, अदरवाइज नहीं बोलेंगे। जनाब स्पीकर, एक लफ्ज मैंने एक्सपंज भी किए लीडर ऑफ अपोजिशन की तकरीर में, तो ये भी टॉपिक पे बात कर रहे हैं। जो उन्होंने ओथ की बात की थी उसका वो जवाब दे रहे हैं। नहीं, जब बारी आएगी तब बात कीजिएगा ना। जी ख्वाजा साहब, आप बात कीजिए। गौर साहब, आपको माइक नहीं मिलेगा माइक। मैंने दिया हुआ पार्लियामेंट्री लीडर को माइक दिया हुआ। नहीं मैंने देखें, मेरी बात सुने। क्या मैंने उमर अयूब साहब का वर्ड एक्सपंज किया? क्या मैंने बाप का नाम यहां से एक्सपंज नहीं किया? तो इसलिए आई एम डूइंग द राइट थिंग। ये बात करेंगे फिर मैं बात। सर, मैंने सियासी बात, मैं चाहता हूं ये डिबेट हो। क्या लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जब बात कर रहे थे इधर से बात हुई थी? अब ये जब बात कर रहे हैं तो इधर भी बात नहीं होनी चाहिए। जी एक सेकंड ख्वाजा साहब। जी गौहर साहब फरमाइए। हाउस चलेगा, इसी तरह चलेगा जिस तरह पहले चला। अगर आपको सुन सकते हैं तो फिर इनको भी सुनना पड़ेगा। नहीं, क्या अब्यूज किया उन्होंने? जो चीज उन्होंने बात की है, उन्होंने कोई ऐसी बात नहीं की जो थी वो एक्सपंज हो गई है। जी ख्वाजा साहब, बात कीजिए।
फिर वो कहूँगा दुरूद शरीफ से शुरू करते हो, बीच में झूठ बोलते हो, उसके बाद फिर दुरूद शरीफ पढ़ते। जी ख्वाजा साहब, मैं गवाह हूँ इस चीज़ का, मैंने 4 साल गवाही चाहते हैं कि सिस्टम चले। आप किधर चाहते हैं? ख्वाजा साहब, आप किधर चाहते हैं? ख्वाजा साहब, ख्वाजा साहब प्लीज एड्रेस द चेयर। क्यों मैं यूब खान के मतलब क्यों ना बात करूं? भाई देखिए, वो तारीख में जो हुआ है वो बता रहा है। जी ख्वाजा साहब, जी ख्वाजा साहब, अपना अली साहब तशरीफ रखें, आमिर साहब तशरीफ रखें।